खांसी कई प्रकार की होती है, लेकिन जो खांसी 8 हफ्ते से ज्यादा रहती है उसे क्रोनिक खांसी कहते हैं और ये कई बीमारियों का संकेत है, जैसे फेफड़ों का कैंसर, अस्थमा, इन्फेक्शन और टीबी। अगर बदलते मौसम के साथ आपको भी वायरल हो रहा है और खांसी कई दिनों से ठीक नहीं हुई है तो देर ना करें, तुरंत डॉक्टर से सलाह लें।